नहीं पड़ेगी। हेलो हेलो, गुड आफ्टरनून सर। गुड आफ्टरनून जी। सर मैं निशा बात कर रही हूँ HDFC बैंक के बिहाफ से। हाँ जी बोलिए। सर फंड्स के रिगार्डिंग कॉल किया था। कोई रिक्वायरमेंट होगी बिजनेस लोन, हाँ होम लोन, कार लोन में? हाँ जी मैम चाहिए, लोन चाहिए। हाँ जी सर, कौन से लोन में रिक्वायरमेंट है आपकी? मैम ट्रेन खरीदनी थी। हाँ जी, ट्रेन खरीदनी थी मैम। ट्रेन खरीदनी थी। हाँ जी। सर कितना अमाउंट देख रहे हैं आप? 300 करोड़ रुपए मैम। 300 करोड़। हाँ जी। सर रनिंग में कोई लोन चल रहा है जिसकी EMI पे कर रहे हो आप? हाँ जी मैम। सर कौन सा लोन चल रहा है? साइकिल का मैम। कौन सा सर? हीरो की साइकिल ली है मैम। हीरो की साइकिल। हाँ जी। सर ये कितने अमाउंट की ली थी? ये 1600 रुपए की मैम। 1600 रुपए की। अच्छा सर, आपका गुड नेम क्या होगा? हाँ जी। गुड नेम क्या होगा? चरणजीत सिंह। चरणजीत। हाँ जी। सर ये बिजनेस बिजनेस करते हैं ना सर आप? हाँ जी। सर ये बिजनेस किस चीज का होगा? समोसे की रेडी मैम मेरी। किसकी रेडी है? समोसे की। समोसे ही। हाँ जी। सर ये टर्नओवर कितनी हो जाती होगी आपकी ऑन पेपर? मैम रोज के समोसे बिक जाते हैं, 100-150 समोसा बिक जाता रोज। सर मैं समोसे की बात नहीं कर रही हूँ कि आप समोसे दिन में कितने बेचते हैं, मैंने टर्नओवर पूछी है। मैम टर्नओवर किसको कहते हैं? जो आपकी सर टर्नओवर होती है, मतलब साल की पूरी टोटल सेल। मैम बता रहा हूँ रोज के समोसे बिक जाते हैं 100-150, तो मतलब रोज के हो गए हमारे 10 रुपए का समोसा मैम। 1500 रुपए के समोसे रोज बिक जाते हैं मैम। पर डे? हाँ जी। 1500 रुपए के? हाँ जी। अच्छा सर, ये कितना टाइम हो गया इस बिजनेस को करते हुए? मैम पुश्तों से कर रहे हैं। पुश्तों से? फिर भी हो गए मैम 300-350 साल। 300? मतलब काफी टाइम हो गया है। हाँ जी। सर ये रेजिडेंस कहाँ होगा आपका? मैम जंगपुरी। जनपुरी? जंगपुरी जंग। जंग जंग। हाँ जी। सर अपना है? हाँ जी मैम अपनी झुकी है। करंट अकाउंट कौन से बैंक से रन करते हैं सर आप? मैम अकाउंट ही नहीं है। 99 अकाउंट नहीं है? नहीं जी। इससे पहले क्या करते थे सर आप? इससे पहले सोता था मैम। 599 हाँ जी। हाँ जी मैम। सर ये रेडी कहाँ पे लगाते थे, मतलब ऑफिस कहाँ पर होगा आपका? ये किस जगह लगाते हैं? कोई दुकान है या रेडी फिर? लगती है मैम जंगपुरी में। जंगपुरी में लगती है रेडी? हाँ जी। ओके सर, मैं अपने सीनियर से ना डिस्कस करके आपको तब बताती हूँ। ठीक है मैम। ओके सर। ओके मैम। मैम करा देना प्लीज लोन ना। हाँ जी बिल्कुल। ठीक है जी।